हेलो दोस्तों, टीबीसी में आपका स्वागत है। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वराडा कंपनी का प्रो एयर फ्रायर 4.5 लीटर की ओरिजिनल एमआरपी है 4999 और ये अमेज़ॉन की पैकिंग में नहीं आता है और वराडा की ही कंपनी पैकिंग में आता है। तो लेट्स स्टार्ट। इसके साथ एक रेसिपी बुक आती है जिसके अंदर 35 डिलीशियस रेसिपी है और एक डू और डोंट्स के डॉक्यूमेंटेशन, और इसमें हम लोग 6 मंथ एक्सटेंड वारंटी कर सकते हैं अमेज़ॉन के साइट पर इसे 4 या 5 रेटिंग्स देकर। इसमें डिजिटल पैनल आता है और 8 प्री फीड रेसिपीज़ के साथ में। हम जल्द ही रेसिपीज़ लेके आएंगे एयर फ्रायर्स की।